إن الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق اللہ العظیم۔ میرے محترم بزرگو دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ایک کامل اور مکمل دین سے نوازا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں، جتنے بھی ادیان ہیں، یقیناً یہ کہیں نہ کہیں انسانوں کے بنائے ہوئے مذہب ہیں، یا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی جو اس کائنات کا پروردگار ہے، خالق اور مالک ہے، تو اس نے انسانوں کی رہبری کے لیے جو ہدایات نازل فرمائی وہ دین اور مذہب کہلاتا ہے۔ اور تمام ہی لوگوں کا اس پر اتفاق ہے کہ اس کائنات کو بنانے والی ذات ایک ہے، ایک ہی مالک ہے، ایک ہی خالق ہے۔ وہ الگ الگ انداز میں اپنی اپنی زبانوں میں اس خالق اور مالک کا نام کیا ہے وہ اپنے اپنے اعتبار سے پکارتے ہوں گے، لیکن تقریباً تمام لوگ اس پر متفق ہیں کہ اس کائنات کو بنانے والی ذات ایک ہے۔ تو جب کائنات کو بنانے والی ذات ایک ہے، تو پھر اس نے جو انسانوں کی رہبری کے لیے جو مذہب اور جو دین بھیجا ہوگا وہ بھی ایک ہی ہوگا، وہ انیک نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال دنیا میں آنے کے بعد انسانوں نے اپنے اپنے اعتبار سے آسمانی تعلیمات میں کمی زیادتیاں کی، جس کی وجہ سے مختلف مذاہب دنیا میں وجود میں آتے رہے اور آج ہمیں مختلف مذاہب نظر آتے ہیں۔ لیکن بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی مذہب کا یہ دعویٰ نہیں ہے کہ وہ کامل ترین مذہب ہے، وہ مکمل زندگی کے گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے یا اس کے لیے کسی کو بطور اسوہ اور رول ماڈل کے پیش کرتا ہے، ایسا کسی مذہب کا دعویٰ نہیں ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں وہ دین اور وہ مذہب عطا فرمایا جو دونوں باتوں کا دعویٰ کرتا ہے۔ پہلے تو یہ کہ یہ کامل ترین مذہب ہے کہ جس کے بارے میں خود اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ آج کے دن ہم نے آپ کے دین کو مکمل کر دیا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو بطور نمونہ اور بطور اسوہ حسنہ کے پیش کیا گیا کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یہ بہترین نمونہ بنا کر آپ کو بھیجا گیا ہے۔ اور یہ دین کی شروعات اور ابتدا جو ہوتی ہے، سب جانتے ہیں کہ بنی الاسلام علی خمس، کہ پانچ چیزوں پر دین کی بنیاد ہے۔ سب سے پہلے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں۔ دوسرا نماز کو قائم کرنا، تیسرا زکوٰۃ کو ادا کرنا، چوتھا روزوں کا رکھنا، اور پانچواں ہے حج کا ادا کرنا۔ تو حج یہ اسلام کی تکمیل کا ذریعہ ہے کہ آدمی سب سے پہلے ایمان لائے گا، پھر پانچ وقت کا نماز پڑھے گا، پھر روزہ رکھے گا، پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر استعداد دی ہے تو زکوٰۃ ادا کرے گا، اور پھر اگر اللہ نے اور استعداد دی ہے تو حج کرے گا۔ تو حج یہ دین کی تکمیل کا ذریعہ بھی ہے، اور جتنے احکامات نازل ہوئے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس میں بھی سب سے آخری حکم یہ حج کا نازل ہوا ہے۔ نماز تو شب معراج میں یعنی ہجرت سے پہلے فرض ہو گئی، اس کے بعد روزہ سن ہجری دو میں، زکوٰۃ سن ہجری دو میں، اور پھر اس کے بعد جا کر سن ہجری نو میں حج فرض ہوتا ہے، جس کی تفصیلات آ چکی ہے کہ پہلی مرتبہ میں حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ فرمایا، اور پھر اس کے بعد سن ہجری دس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حج فرمایا۔
और हज की सारी तफसीलात हमारी चल रही है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा से जो हज का सफर बांधा, कहाँ कहाँ किन किन मकामात से गुजरे, यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा पहुंच गए थे। और आपके पहुंचने की तारीख बाज़ उलमा के मुताबिक इतवार का दिन था और 4 ज़ुल्हिज्जा को आप पहुंचे और 1 मार्च 632 ईस्वी बनती है। लेकिन दीगर बाज़ उलमा की राय के मुताबिक आप 6 ज़ुल्हिज्जा को पहुंचे हैं, यानी मंगल के दिन आप पहुंचे हैं। और उस वक्त में जाहिर है कि 3 मार्च हो चुकी थी और 632 ईस्वी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा पहुंचे। मकाम हजून पर आपने कयाम फरमाया था। अब उसके बाद अगला दिन बुध का दिन होता है और ये 7वीं तारीख थी, इसलिए कि 6ठी तारीख मंगल का दिन है तो 7वीं तारीख थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोहर की नमाज बैतुल्लाह में अदा फरमाई और जोहर की नमाज बैतुल्लाह में अदा फरमाने के बाद एक मुख्तसर सा खुतबा दिया। इस खुतबे में लोगों को हज कैसे करना है तो हज का तरीका ये तालीम फरमाया, हज का तरीका बताया कि किस तरीके से हज किया जाएगा। और फिर उसी मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में अंदर दाखिल हुए, काबतुल्लाह के अंदर दाखिल हुए। वही उस्मान बिन तलहा रदियल्लाहु अन्हु जो मुसलमान हो गए थे और उन्हीं के हाथ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह की चाबी दी थी, जिनका तस्करा आ चुका कि आज तक उन्हीं के खानदान में वो बैतुल्लाह की चाबी चली आ रही है। उन्होंने बैतुल्लाह का दरवाजा खोला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर दाखिल हुए, हजरत बिलाल साथ में अंदर दाखिल हुए और हजरत उसामा बिन जैद ये अंदर में दाखिल हुए और अंदर जाकर दरवाजा बंद किया। और बहुत देर के बाद फिर ये 3-4 हजरात जो थे ये बाहर निकले तो अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं कि मैं लपक कर सबसे पहले हजरत बिलाल के पास गया और पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंदर क्या किया, कौन सा अमल किया। इब्ने उमर रदियल्लाहु अन्हुमा के बारे में इससे पहले भी आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक अमल को तलाश करते थे और उसको महफूज रखते थे, जैसे इस्तिंजे का वाकया इससे पहले आ चुका है। तो उन्होंने हजरत बिलाल से पूछा कि हुजूर ने अंदर जाकर क्या किया, तो हजरत बिलाल ने बताया कि सामने की तरफ के जो 2 सुतून है उनके दरमियान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकात नमाज अदा फरमाई और चारों कोनों में जाकर तकबीर कही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और फिर आप बाहर निकले। वहां से निकलकर फिर आप अपने खेमे में आए हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा के पास। जब वापस पहुंचे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से फरमाया कि आयशा, मैंने एक अमल तो कर दिया है लेकिन अगर वो अमल न करता तो शायद ज्यादा अच्छा होता, वो ये कि मैं बैतुल्लाह में दाखिल हो गया था और जाहिर है कि देखने वाले तकरीबन 1,25,000 का मजमा आसपास में होगा, या 1,25,000 का ना सही लेकिन ये कि एक बड़ा मजमा आसपास में होगा। तो अब कहीं ऐसा ना हो कि मेरे इस अमल की वजह से लोग ये समझें कि जब भी हज करने के लिए आया जाए तो बैतुल्लाह में दाखिल होना जरूरी हो जाए, तो लोग मेरे इस अमल को जरूरी ना समझे, तो इसलिए ऐसा लगता है कि अगर मैं नहीं दाखिल होता तो अच्छा होता, वरना जो है उम्मत के लिए कहीं परेशानी का या उम्मत के लिए कहीं अफसोस का सबब ना बन जाए। इसलिए कि कोई शख्स ये चाहे कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक सुन्नत पर अमल करूं, लेकिन हो सकता है कि वो इस सुन्नत पर अमल ना कर पाए। और जाहिर है कि आज भी यही है कि जिसको हुकूमत की तरफ से इजाजत होती है या एजाज के तौर पर जिसको अंदर ले जाया जाता है वही अंदर जा सकता है। ये जो है 7 ज़ुल्हिज्जा का दिन तकरीबन गुजर गया और फिर उसके बाद 8 ज़ुल्हिज्जा जो 5 मार्च 632 ईस्वी और जुमेरात का दिन होता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज बैतुल्लाह में अदा फरमाई। और ये 8 ज़ुल्हिज्जा वही है जो यौमुत तरविया कहलाता है कि जिसमें हाजी मीना की तरफ रवाना होते हैं 8 ज़ुल्हिज्जा को। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज बैतुल्लाह में अदा फरमाई और हजरे अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान का जो हिस्सा है, जो मुल्तजम या बैतुल्लाह का दरवाजे वाला हिस्सा है, वहां खड़े होकर आपने खुतबा दिया। चुनांचे आज भी आमतौर से जुमा का खुतबा इसी मकाम पर होता है, तो वहां पर जो आपने खुतबा दिया वहां पर भी लोगों को हज से मुतालिक बातें बताई और फिर ये फरमाया कि तमाम लोग जोहर की नमाज मीना के मैदान में पढ़ेंगे,
इसलिए कि अब हज शुरू हो रहा है, मीना में 5 नमाजें अदा करनी होती है 8 तारीख को, जोहर असर मगरिब इशा फजर, ये 5 नमाजें मीना में अदा करनी होती हैं। तो हुजूर ने ऐलान फरमाया कि अब जोहर की नमाज हमें मीना के मैदान में पढ़ना है। और फिर इशराक के वक्त, जब फजर का वक्त निकल गया, इशराक का वक्त आया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बैतुल्लाह का एक तवाफ फरमाया, और बैतुल्लाह का तवाफ करने के बाद अपने पास से एक कीमती चादर मंगवाई, और जाहिर है कि पहले से उसका इंतजाम किया गया होगा, और बैतुल्लाह का गिलाफ पहनाया। तो जाहिर है कि आज भी ये चीज चली आती है कि जब हाजी मीना की तरफ रवाना होते हैं उस वक्त में बैतुल्लाह के गिलाफ को तब्दील किया जाता है, वो इसी सुन्नत को बाकी रखने के लिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बैतुल्लाह को गिलाफ पहनाया, और फिर जवाल के करीब आप मीना के लिए रवाना हुए। आप अंदाजा करें कि उलमा ने इस बात की भी तहकीक की है कि आप मक्का मुकर्रमा से मीना के लिए जो आप रवाना हुए, जो चंद किलोमीटर का फासला है, लेकिन ये फासला कितने घंटे में तय हुआ, इसको भी उलमा ने लिखा है कि तकरीबन 1.5 घंटे में ये फासला तय हुआ था। क्यों? इसलिए कि मजमा इतना ज्यादा था, और जाहिर है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अहराम की हालत ही में थे, आपका तो क़िरान था, उमरा और हज एक ही अहराम में आपने अदा करना था। अलबत्ता जिन सहाबा को आपने हुक्म दिया था कि वो अब अहराम खोल दे, तो उन्होंने अपने अपने मकाम ही से अब हज का अहराम बांध लिया था। और होता यही है कि आज भी हाजी अपने अपने मकाम से, अपने अपने होटल से ही 8वीं तारीख को हज का अहराम बांध कर मीना की तरफ रवाना हो जाते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने उस मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या आपके लिए लकड़ी का एक खेमा बनाया जाए मीना में, यानी मजबूत रहने का ठिकाना बनाया जाए, इसलिए कि मीना में अभी तकरीबन 3 दिन या 4 दिन रुकना है, तो लिहाजा एक मजबूत रहने का इंतजाम किया जाए। हुजूर ने फरमाया कि नहीं, कि मीना में कोई मकान नहीं बनाया जाएगा, इसी वजह से आज भी सारे खेमे बनाए जाते हैं, वहां पर कोई मुस्तकिल इमारत नहीं बनाई जाती। बस जो है हुकूमती इदारे वहां पर जरूर कायम किए गए हैं, लेकिन पूरा मैदान जो है वो खेमों से बना हुआ होता है। और चुनांचे ये भी इस मीना के मैदान का एजाज हासिल है कि दुनिया का सबसे बड़ा खेमों पर बसने वाला शहर, बिगेस्ट टेंट सिटी जिसे कहा जाता है, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा खेमों पर बसने वाला शहर यही मीना है। और अजीब बात है कि साल में 4 दिन खाली ये आबाद होता है, बाकी सारा साल वहां पर कोई रहता नहीं और कोई वहां पर आबादी नहीं, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने उस मैदान को मखसूस किया है अपने अपने हाजियों के लिए और अपने घर की जियारत करने वालों के लिए। तो वो एक अजीब मंजर होता है, जब आदमी जो है जब उस मंजर को देखता है तो वो मंजर भूले नहीं भुलाया जाता, इसलिए कि ऐसी रूहानियत, ऐसी जाज़बियत उसमें होती है। अल्लाह करे कि वो मंजर हर एक को देखना भी नसीब हो और बार बार देखना नसीब हो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाया कि यहाँ पर मेरे लिए पक्के घर का या मुस्तकिल रहने का इंतजाम नहीं किया जाएगा। तो आज तक वो रिवायात चली आ रही है। उस मौके पर एक शख्स को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि वो ये कह रहा है, लब्बैक अल्लाहुम्मा बिहज्जतिन अन शुबरुमा, कि मैं शुबरुमा की तरफ से हज कर रहा हूँ। हुजूर ने पूछा, मन शुबरुमा, शुबरुमा कौन है? कहा कि मेरा भाई है, उसकी तरफ से मैं हज कर रहा हूँ। तो हुजूर ने पूछा, तुम्हारा हज हुआ है? उसका नहीं, मेरा हज तो नहीं हुआ। कहा कि पहले अपनी तरफ से हज करो, फिर शुबरुमा की तरफ से, अपने भाई की तरफ से हज करना। अब वापस मैं यहाँ पर ये बात दोहरा दूं कि ये मसाइल से मुताल्लिक चीजें आती है, कि इसमें बाज़ अइमा के नजदीक जो है हज बदल आदमी कब करे, ये एक इख्तलाफी मसला है। लेकिन अहादीस में जो वाकयात मिल रहे हैं उन वाकयात को मैं सिर्फ नकल कर रहा हूँ, मैं मसाइल में नहीं जाना चाहता हूँ। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर की नमाज के लिए वहां पहुंचे, आपने जोहर असर मगरिब इशा और फजर की नमाज अपने अपने औकात में वहां पर अदा फरमाई। जैसे फजर की नमाज अदा की तो ये 9 जुलहिज्जा हो चुका था और 10वीं हिजरी है और 6 मार्च और जुमा का दिन हो गया, इसलिए कि अरफा, और यही यौम अरफा भी है कि अरफे का दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुमा के दिन वाकई हुआ था। तमाम तमाम तारीख निगारों का इस पर इत्तेफाक है, और इसी वजह से बाज़ लोग यौमुल हज्जिल अकबर इसको करार देते हैं कि हज अकबरी होता है कि अरफे का दिन अगर जुमा पर वाकई हो जाए तो। हालांकि जो है हज अकबरी की अहादीस में कोई मुस्तकिल फजीलत नहीं है, लेकिन
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दिन में हज होना ये खुद एक फजीलत की चीज है। चुनांचे इस मर्तबा का जो हज था अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये हज अकबरी था कि अरफे का दिन जुमा को वाकई हो रहा था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ऐसे ही हज हुआ था। तो आपने फजर की नमाज मीना में अदा फरमाई और फिर उसके बाद आप वहां से फजर की नमाज के बाद अब आप अराफात की तरफ रवाना हुए। तकरीबन शायद 10 किलोमीटर का ये फासला होगा और फिर वहां जहां पर मस्जिद नमीरा है वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खेमा लगाया गया था और आपने वहां पर थोड़ी देर गालिबन आराम किया होगा और फिर जैसे जवाल का वक्त करीब आया आप अपनी ऊंटनी कसवा पर सवार हुए और आप वादी आराना के पास पहुंचे। एक मकाम है वहां पर पहुंचे और वहां से थोड़ा सा आगे बढ़े। हालांकि जमाने जाहिलियत में होता ये था कि कुरैश ये हरम के बाहर नहीं निकलते थे। अराफात ये हरम के बाहर का इलाका है, मीना हरम के अंदर आता है, अराफात हरम के बाहर आता है। तो जमाने जाहिलियत में होता ये था कि कुरैश सिर्फ मीना तक जाते थे, अराफात तक नहीं जाते थे। लेकिन कुरान की आयत नाजिल हुई कि ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله, कि नहीं नहीं जहां तक लोग जाते हैं आपको भी जाना है। तो हुजूर अराफात के मैदान में वहां पर पहुंचे और वहां जाने के बाद अब ये पूरा 100,000 का मजमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा था और आप ऊंटनी पर सवार हुए और आपने अपना वो मशहूर खुतबा दिया जो हज्जतुल वदा के खुतबा के नाम से मशहूर है और जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से पूरे दीन को बताया था। यानी दीन अगर मुआशरे में कायम करना है, सोसाइटी में कायम करना है तो किन चीजों की जरूरत होगी। उसमें नमाज, रोजे, हज, ज़कात का भी जिक्र आया, लेकिन तकरीबन जो है 25 से 30 पॉइंट्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खुतबे में इरशाद फरमाए कि अगर ये 30 बातें किसी मुआशरे में आ जाए, किसी सोसाइटी में आ जाए तो दीन वहां पर मुकम्मल तौर पर आ जाएगा। तो ये मशहूर खुतबा जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की जान माल की हिफाजत की बात कही थी, औरतों के हकूक अदा करने की बात कही, गुलामों के हकूक अदा करने की बात कही, कयामत से पहले आने वाले फितनों की बात कही, मुसलमानों के आपस के ताल्लुकात कैसे होंगे इसके बारे में बताया, गर्ज ये के बेशुमार इस तरह की बातें आपने कही थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मशहूर खुतबा ये दिया था। अच्छा, जब इतना बड़ा मजमा था तो लोगों तक आवाज कैसे पहुंच रही थी? तो बाज़ उलमा की राय यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज में उस वक्त में मौजिज़ा पैदा हो गया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंटनी पर से जो बात फरमाते थे वो बात आखिरी जो इंसान जो भी वहां पर था अरफात के मैदान में हर एक सुन पाता था। जाहिर है कि आज हमारे पास ये सारे आलात मौजूद हैं, लेकिन इन आलात के बनाने वालों का बनाने वाला यानी अल्लाह अगर ये चाहे कि अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मैदान के आखिरी किनारे तक पहुंचा दे तो क्या बईद है। तो बाज़ उलमा की राय यह है कि हुजूर की आवाज ही मौजिजा बन गई थी, इस वजह से आवाज पहुंच रही थी। अब बाज़ रिवायात में मिलता है कि एक सहाबी का नाम मिलता है रबिया बिन उमैया बिन खलफ, कि ये जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को आगे पहुंचा रहे थे। ये बड़ी बुलंद आवाज वाले थे ये, तो लिहाजा ये हुजूर की बात को आगे तक पहुंचा रहे थे। बहरहाल जो भी हुआ होगा उस वक्त में इसकी कोई तहकीक नहीं मिलती है, अलबत्ता ये रबिया वही है जो उमैया बिन खलफ जो मशहूर सरदार था उसके बेटे थे, सफवान बिन उमैया के भाई थे। लेकिन अजीब बात इनके बारे में मिलती है कि ये हुजूर के इतना करीब थे कि हुजूर की बात को आगे तक पहुंचा रहे थे, लेकिन इनके अंजाम के बारे में मिलता है कि ये बात में चलकर नसरानियत इख्तियार कर गए और बगैर ईमान के, बगैर इस्लाम के दुनिया से चले गए। अल्लाह तबारक तआला हमारी हिफाजत फरमाए कि आप देखें कि हुजूर से इतना करीब रहने वाला भी उसके ईमान की कोई गारंटी नहीं है, तो हम आपका क्या हो सकता है। तो इस वजह से डरने की भी जरूरत है और अल्लाह से पनाह मांगने की भी जरूरत है कि अल्लाह ईमान की हिफाजत भी फरमाए और ईमान हमें अल्लाह ताला बचा कर ले जाने वालों में से बना दे, और जब अल्लाह तबारक ताला मौत दे दे तो ईमान वाली, कलमे वाली, शहादत वाली मौत अल्लाह तबारक ताला अता फरमाए, इसकी तमन्नाएं भी हो और इसकी दुआएं भी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वहां से थोड़ा सा आगे बढ़े जबल मुशात के पास, जिसको आज जबल रहमत कहा जाता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं ऊंटनी पर सवार
धूप में, अभी चूंकि नमाज का वक्त हो रहा था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल को हुक्म दिया कि अजान दे दो। चुनांचे अजान दी गई और जोहर और असर की नमाज एक साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो इकामतों के साथ अदा फरमाई, क्योंकि वहां के लिए हुक्म यही है तमाम अइमा के नजदीक भी कि अराफात में नमाज को जमा किया जाएगा। उसमें भी तफसीलात है, उसमें ना जाते हुए सिर्फ हुजूर के अमल को जिक्र करता हूँ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजान और दो इकामतों के साथ नमाज जोहर और असर अदा फरमाई और फिर वहीं पर आप खड़े रहे और गुरूब तक आपने दुआएं मांगी है। जाहिर है क्या दुआ मांगी होगी, न जाहिर है कि न अपने लिए, न अली और फातिमा के लिए, न हसन और हुसैन के लिए, न अज़वाज मुतहरात के लिए, न सहाबाए कराम के लिए, इसलिए कि बज़ाहिर ये सारे के सारे जन्नती हैं। इसलिए कि कुरान ये कहता है कि उस मौके पर, उस मैदान में जो ये दुआ मांगता है वो सबसे बेहतर लोग हैं कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकिना अज़ाबन्नार, कि अल्लाह हमें दुनिया में भी अच्छाई का मामला फरमा और आखिरत में भी अच्छाई का मामला फरमा और जहन्नम की आग से हमारी हिफाजत फरमा। तो ये सारे जो अपने कहलाते थे, बज़ाहिर तो ये जहन्नम से छूटे हुए थे, इनके लिए तो जन्नत का वादा हो चुका था, तो किसके लिए मांगा होगा? जाहिर है कि कयामत तक आने वाली अपनी उम्मत के लिए मांगा था। चुनांचे यही रिवायात में मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल दुआएं मांगी गुरूब तक, और फिर ये कि आपको बशारत सुनाई गई कि आपकी तमाम दुआएं कबूल है। अलबत्ता फरमाया गया कि आपकी एक दुआ कबूल नहीं, कि अल्लाह आपकी उम्मत के जालिम को माफ नहीं फरमाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वहां से जब आगे आए, आगे आकर फिर दुआएं मांगी हैं, और फिर उस मौके पर बाज रिवायात के मुताबिक ये है कि अल्लाह ताला आपकी उम्मत के जालिम को भी माफ फरमाएगा। तो लिहाजा ये था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्द और ये था आपकी उम्मत के लिए फिक्र। इसका एक छोटा सा नमूना ये था। आप अंदाजा करें कि आज भी जब हाजी वहां पर जाते हैं तो अगरचे वहां पर बाकायदा खेमे नहीं, लेकिन बहरहाल जो है वहां पर शामियाने जरूर लगे हुए हैं, लेकिन उन शामियानों को ठंडा किया जाता है, खाने पीने के इंतजाम किए जाते हैं। इसके बावजूद वहां पर हाजियों का खुले आसमान में खड़ा होना इतना आसान नहीं है। हाँ, असर के बाद फिर लोग बाहर निकलते हैं, यानी असर के वक्त के बाद, और फिर खुले आसमान में खड़े होकर दुआएं होती है। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफजल तरीका इख्तियार फरमाया कि आप जवाल के बाद से ही आप खुले आसमान में खड़े होकर गुरूब तक उम्मत के लिए दुआएं करते रहे। उसी मौके पर वाकया पेश आया कि एक सहाबी ऊंट से गिर गए और उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, फरमाया कि इनके चेहरे को नहीं ढांपना है, इनको खुशबू नहीं लगाना है, इनको कफन नहीं पहनाना है, बल्कि इनको इन्हीं के एहराम में इनको दफन कर देना है। कल कयामत में जब ये उठेंगे तो लब्बैक पढ़ते हुए उठेंगे। तो लिहाजा वहां पर ये वाकया पेश आया। अच्छा, फिर जब आप नमाज वगैरह से फारिग हुए, आप ऊंटनी पर सवार थे, तो बाद सहाबा के दरमियान ये बात चल पड़ी कि हुजूर रोजे से है या रोजा नहीं है। एक तरीका तो ये है कि हुजूर से सवाल किया जाए, लेकिन उम्मुल फजल बिन्त हारिस रज़ियल्लाहु अन्हा, जो इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की वालिदा थी, उन्होंने फरमाया कि मैं अब तुम लोगों के मसले को हल करती हूँ। एक दूध का प्याला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको लिया और ऊंटनी पर बैठे बैठे ही उसको पी लिया, ताकि सबको पता चले कि आज अरफे का दिन है। सारी दुनिया अरफे के दिन रोजा रखेगी फजीलत हासिल करने के लिए, लेकिन हाजी के लिए कोई रोजा नहीं है। हाजी के लिए आज तो ईद का दिन है, हाजी के लिए आज तो मगफिरत का दिन है, हाजी के लिए तो आज गुनाहों से माफी का दिन है, लिहाजा आज कोई रोजा नहीं। चुनांचे हुजूर ने उस वक्त में रोजा नहीं रखा, यहाँ तक के गुरूब आफ्ताब हो गया। जैसे ही गुरूब हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर ऊंटी पर सवार हुए। उसामा बिन जैद रज़ियल्लाहु अन्हु इनको अपने पीछे बिठाया और जो है आप अरफात से रवाना हुए मुज़दलिफा की तरफ। दरमियान में एक जगह पर आपने ऊंटनी रुकवा कर वहां पर आप अपनी जरूरत से इस्तिंजे से फारिग हुए और फिर वजू किया। तो हजरत उसामा ने याद दिलाया, हुजूर नमाज पढ़ लें, ताकि नहीं यहाँ नहीं नमाज आगे पढ़ेंगे, अस्सलातु अमामका, नमाज आगे होगी, इसलिए कि मगरिब और इशा भी मुज़दलिफा में जमा की जाती है। चुनांचे आप आगे रवाना हुए। इस मौके पर रिवायात में मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंटनी की लगाम अपने हाथ में ही रखी थी और आपने इस तरीके से ऊंट चलाया कि कयामत तक आने वाले ड्राइविंग करने वालों के लिए रहबरी हो गई। ये रिवायात में आता है कि हुजूर ने इस तरीके से ऊंट चलाया
कि जब कभी मौका मिलता तो आप ऊंट को तेज भगाते और जब भीड़ हो जाती तो आप ऊंट की रफ्तार को कम करते। तो ये ड्राइविंग का उसूल है कि जहां कहीं भीड़ भड़ाका हो वहां पर तेजी से चलना ये सुन्नत के भी खिलाफ है, शरीयत के भी खिलाफ है, कानून के भी खिलाफ है। हाँ, जहां कहीं आपको हाईवे मिल गया है तो जो लिमिटेड स्पीड है उसके मुताबिक आप जो है अपने सवारी को भगा सकते हैं। तो ये एक सुन्नत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊंट चलाने की पता चलती है। बहरहाल फिर आप मुज़दलिफा पहुंचे, मुज़दलिफा पहुंचकर हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इनके यहाँ पर आपने क़याम फरमाया और पहले तो मगरिब और ईशा की नमाज अदा की। मगरिब और ईशा की नमाज अदा करने के बाद हजरत उम्मे सलमा के पास गए और फिर इस रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ अज़वाज मुताहरात को आगे रवाना फरमाया, इसलिए कि आगे का जो दिन है जो 10 ज़िलहिज्जा है वो हाजी के लिए बड़ा हंगामे वाला दिन होता है और बड़े उसके अंदर आमाल और अरकान करने होते हैं। तो इस वजह से बाज़ अज़वाज मुताहरात को और बाज़ जो कमजोर और ज़ईफ लोग थे इनको पहले ही आगे रवाना कर दिया कि तुम मीना चले जाना और हुजूर ने खुद मुज़दलिफा में क़याम फरमाया। मीना में खेमे लगे होते हैं, अराफात में शामियाने लगे होते हैं, मुज़दलिफा में खुला आसमान होता है, वहां पर गरीब और करोड़पति दोनों को पता चलता है कि हमारी हैसियत क्या है। आज भी या तो सड़क पर लेटने की नौबत आती है या पथरीली जगहों पर लेटने की नौबत आती है, आदमी के पास अपनी चटाई चादर जो भी होती है वह बिछाने के बावजूद भी उन कंकरियों पर आदमी सो नहीं सकता है। आदमी को अपनी हैसियत का अंदाजा होता है कि कौन से ठाट बाट और कौन से जो है हमारी लग्जरी लाइफ। असल तो यह है कि आदमी मिट्टी पर आ जाए और मिट्टी के साथ जो है जुड़ा हुआ रहे, इसलिए कि उसकी हकीकत मिट्टी है और कल को उसको मिट्टी ही में जाना है। मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, इसी से बना है, इसी में जाएगा और इसी से दोबारा उठाया जाएगा। तो खास तौर से मुज़दलिफा में वहां पर कयाम के वक्त में आदमी को जरूर यह एहसास होता है कि हमें मिट्टी में ही जाना है और मिट्टी से ही उठाया जाना है। तो जैसे मैंने अर्ज किया कि बहुत सारे लोग तो रवाना हो गए लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पर कयाम फरमाया, यही सुन्नत भी है। और हमने ये बात देखी कि बहुत सारे साथी हमारे वो मुज़दलिफा से आधी रात को रवाना हो गए कि भाई कल के बहुत सारे काम है तो हम जल्दी जाकर सारे काम कर लेंगे, या ये कि मुज़दलिफा के जो बाउंड्री है वहां पर रुकेंगे और फिर सुबह नमाज पढ़ते ही हम मीना में दाखिल हो जाएंगे, तो इस अंदाज से निकले। लेकिन हमने ये कहा कि नहीं भाई, मुज़दलिफा में रात को कयाम करना सुन्नत है, फजर की नमाज के बाद वुकूफ़ मुज़दलिफा करना सुन्नत है। हमने देखा कि हम वुकूफ़ कर निकले लेकिन उनसे पहले सारे आमाल और अरकान से फारिग हो गए, तो सुन्नत की अपनी बरकतें होती हैं। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुज़दलिफा में कयाम फरमाया, सुबह में फजर की नमाज पढ़ी, फजर की नमाज के बाद वुकूफ़ मुज़दलिफा फरमाया, यानी तुलुए आफ्ताब से पहले पहले आपने दुआओं में अपने आप को लगाया और उस वक्त में 6:20 पर तुलुए आफ्ताब हो रहा था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुलुए आफ्ताब के बाद अब मुज़दलिफा से मीना की तरफ रवाना होते हैं और मीना में जाकर इस दिन हाजी को चार काम करने होते हैं। सबसे पहले जमरा अकबा की रमी करनी होती है, फिर उसके बाद कुर्बानी करनी होती है, फिर उसके बाद हलक करना होता है, फिर उसके बाद तवाफ जियारत या तवाफ इफाजा करना होता है। ये 10वीं तारीख के चार काम होते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये सारे काम अंजाम दिए। अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह इसकी तफसीलात को बयान करेंगे। अल्लाह तबारक तआला हमें इन बातों के जरिए से, सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाने वाला बना ले, और दूसरी बात यह है हम में से हर एक तमन्ना करें और दुआएं करना शुरू करें कि अल्लाह तबारक तआला हमें भी। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।